पेशेंट है मेरा, 10 मई को पहली बार आया था और इसको बच्चों को सबसे ज्यादा क्रस्ता, एलर्जिक अस्थमा, एलर्जिक राइनाइटिस था, जिसमें इसको लगातार नाक बंद रहती, इसकी नाक से छींके आना, बलगम आना और साथ में इसकी सांस फूलती थी, चेस्ट से साउंड निकलती, सीधी जैसी आवाज निकलती थी इसकी, और ये गैस ऐसे की साथ में इसको बिल्कुल भूख नहीं लगती थी, बहुत ज्यादा कमजोर था। इनके खुद गार्जियन से बात कर सकते हैं। नमस्कार जी। ऐसा था भाई साहब, हमारे जो लड़का है ये, इसको मतलब जो है अस्थमा की दिक्कत हो गई थी, इसको अंग्रेजी दवाई चल रही थी, तो इसकी हालत ऐसी हुई थी, हमें इसको पंप देना पड़ता था जो है। तो हमें आचार्य मणि जी की संस्था का पता लगा कि यहाँ पे इनके डॉक्टर साहब बैठते हैं, तो हम यहाँ इनसे संपर्क किया, हमने इनसे दवाइयाँ ली हैं, 2 महीने हुए हैं, हमारे लड़के को बहुत ज्यादा फायदा हुआ है इससे, इनकी दवाई लेने से जो है। तो हम चाहते हैं ये संस्था इस तरह से ही जो है इलाज करती रहे और देश का भला करती रहे। अच्छा, इसमें ये इसको जो सर्दी जुकाम था, हाँ जी, वो अब रह रहा है क्या? नहीं अब नहीं है। अच्छा, अब इसकी सांस फूलना, बलगम आना नहीं, वो नहीं है, खत्म हो गई। नाक से छींके वगैरह वो भी नहीं आती। और भूख कैसी लग रही है इसको? भूख तो बहुत अच्छी लगती है। ठीक है। वजन भी बढ़ा है इसका? वजन बढ़ा है जी। अच्छा, वजन इसका वजन पहले 27 किलो था, आज इसका वजन 2 महीने का 35 किलो हो गया है। ओके, धन्यवाद।